तीसरी रेमेडी है हल्दी वाला दूध। इस रेमेडी के बारे में हम सभी को पता होता है, लेकिन जब भी सर्दी खांसी होती है तो हम इसका इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन हम तुरंत मार्केट से जो सिरप मिलती है वो लेने के लिए दौड़ते हैं। तो पहले आपको सर्दी खांसी है तो ये यूज कीजिए। ट्रस्ट में ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। हल्दी में कर्क्यूमिन होता है जो कि एक पावरफुल एंटी इंफ्लामेटरी है। आपको 1 कप जितना गर्म दूध लेना है, उसके अंदर आधा चम्मच जितनी हल्दी मिलानी है और उसको पी लेना है। सुबह शाम आप 2 टाइम इसको लीजिए। ट्रस्ट में इससे आपकी खांसी है वो कम हो जाएगी। अगर आपको कफ है तो वो कम होगा। गले में जलन खराश होगी तो उसमें भी आपको आराम मिलेगा, और यहाँ तक कि आपको नींद भी अच्छी आएगी। तो ये रेमेडी सिंपल है, आसान है, हम सभी को पता है, लेकिन हम फॉलो नहीं करते। अगर आपको सर्दी खांसी गले में खराश है तो इसको जरूर से इस्तेमाल कीजिए।